हाय फ्रेंड्स, मेडिसिन न्यूज़ में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में जिसका नाम है रेस्पीरा सिरप। रेस्पीरा सिरप जेनो फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। यह फेमस है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं रेस्पीरा सिरप के होने वाले बेनिफिट, लाभ के बारे में। दोस्तों, यह एक कफ सिरप है जो कि सर्दी, खांसी, जुकाम, चेस्ट में कंजक्शन यानी कि छाती में जकड़न हो जाना, जुकाम की वजह से होने वाली बलगम, गले में खराश होना, इन सभी तरह की दिक्कत में आप लोग इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह चेस्ट में होने वाली बलगम को पतला करता है और उसे बाहर निकालने का भी काम करता है। आइए बात करते हैं रेस्पीरा सिरप के अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड डला हुआ है 15 मिलीग्राम में, साल्बुटामोल सल्फेट डला हुआ है 1 मिलीग्राम में। इसके अलावा इसमें गुइफेंशन डला हुआ है 50 मिलीग्राम में। मेंथोलेटेड में आपको सिरप बेस मिल जाएगा जो कि टेस्ट में भी डिलीशियस होगा और इसे आप आराम से पी सकते हैं। आइए बात करते हैं रेस्पीरा सिरप के प्राइस के बारे में। तो दोस्तों 23 रुपीज़ और 50 पैसा यानी 23 रुपये और 50 पैसे में आपको ये 100 ml की बोतल कहीं से भी मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। बात करेंगे अब इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो रेस्पीरा सिरप का इस्तेमाल आप दिन में 2 से 3 बार 2-2 चम्मच गुनगुने पानी के साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चे के लिए इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 5 से 10 साल की एज के बच्चे को 5 से 10 ml आप ये सिरप दिन में 2 बार गुनगुने पानी के साथ दे सकते हैं। दोस्तों, यह एक बहुत ही अच्छा सिरप है जो कि खांसी के लिए बहुत ही जल्दी काम करता है, खांसी को ख़त्म करने का, उसके बैक्टीरिया को भी ख़त्म करने का। ये बात करते हैं इसके साथ साथ होने वाले परहेज के बारे में। तो खट्टी चीज़ें, तली चीज़ें, इन सभी चीज़ों का आपको परहेज करना है ताकि ये सिरप आपको और भी अधिक फ़ायदा कर सके। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।